आपको मैं एक सिरप बता देती हूँ। नहीं बनाना पड़ेगा। अच्छा ठीक है, बनाना पड़ेगा आपको। बहुत आसान से रखते हैं, ठीक है ना। 100 ग्राम आपने देसी गुड़ लेना है, ठीक है। उसके अंदर 50 ml पानी, गुड़ को कूट के डालें, वो जैसा शीरा बन जाता है, ठीक है। जब वो शीरा एक बॉयल उसमें आ जाए ना, तो उसके अंदर आपने 10-10 ग्राम सारी चीजें डालनी जो मैं बताऊंगी। सूंड पाउडर, ठीक है, खुश्क अदरक का जो पाउडर होता है, ठीक है। उसके अंदर आपने डालनी है देसी अजवाइन और काली मिर्च साथ में, और चाहे तो आप अम्बा हल्दी डाल दें या इसके साथ में आप जीरा डाल दें, कोई भी चीज़ आप डाल सकते हैं, नमक डाल सकते हैं। तीसरी, ये 3 चीज़ें ज़रूरी हैं, ठीक है। ये तीनों चीज़ें आपने मिक्स इसके अंदर कर देनी, करके इसको थोड़ा सा बाद में आपने सिर्फ आधा चम्मच इसके अंदर घी डालना है कि उसकी ना लाइफ बढ़ जाएगी, ठीक है। ये एक सिरप सा बन जाएगा। आप इसको ना बिल्कुल खुश्क नहीं करना, उसकी गोलियां नहीं बनानी। सुबह दोपहर शाम, बच्चे हैं बड़े हैं, जिस तरह एक बच्चे होते हैं ना, एक बुजुर्ग भी हमारे घर में बच्चे होते हैं 80 साल से बड़े वाले,